guys, welcome back to the channel. It's been so long. हमने कुछ भी शूट नहीं किया, कुछ भी नहीं, बहुत ज़्यादा दिन हो गए. बाय द वे ये वीडियो बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाला है क्योंकि हम जा रहे हैं टैटू निकालने. सो देखते हैं, हम बाद में रिवील करेंगे कि हमने कौन सा टैटू निकाला. एंड आर यू एक्साइटेड? यस, एक्साइटेड एज डैश. लेट्स गो. अभी हम आ चुके हैं सर्कल टैटू. टैटू बस उन्हें देना. दाखव बनी. छान आला यार, मस्त आलाय. जिस दिन हम टैटू निकाल कर आए उस दिन सच में बहुत ही ज़्यादा टायर्ड हो चुके थे. सो नेक्स्ट डे हम लोग गए DIY, जहाँ पे हम लोगों ने ज़्यादा कुछ ख़रीदा नहीं. मैंने बस एक मेटल बोर्ड ख़रीदा एज अ विजन बोर्ड एंड बस बाकी कुछ ख़रीदा नहीं, थोड़ा बहुत ही ख़रीदा. एंड इसी बीच मुझे ना बहुत ज़्यादा ही हिकअप्स लग गए, जो कि आप अभी आगे देखोगे. फाइनली हिकअप्स हो गए थे बंद एंड हम लोगों ने जो भी कुछ सामान लिया था हम लोग चले गए उसे पैक कराने. एंड नेक्स्ट डे आने के बाद गुड मॉर्निंग, बना रही हूँ खाना. ये बहुत ही गर्मी है, फिलहाल कुछ बोलने के लिए है नहीं मेरे पास एंड आई एम रनिंग आउट ऑफ माई टाइम. सो या लेट्स क्विकली फिनिश डूइंग आवर लंच प्रिपरेशन एंड फिर उसके बाद रेडी होने के बाद बात करते हैं. यहाँ ऑफिस की क्रिकेट मैच चल रही है एंड हमारा रोज़ का रूटीन है कि हम यहाँ आके बैठते हैं, थोडी बहुत मॅचेस देखते हैं. आला बाई पाऊस आता जोरात वाढला यार. का झाडाचा पडतोय ते समजेना. छान वातावरण झालं, असं वाटतं पावसाळाच लागलाय. यहाँ पे इतना प्रिटी व्यू दिख रहा है. अभी कैमरे में तो नहीं आ सकता बट इतने सारे कौवे आसमान में मौज कर रहे हैं. यहाँ पे चिड़िया लोग भी बहुत ज़्यादा मौज कर रहे हैं. यार कितना सही मौसम हुआ है, बिन मौसम बरसात. इसका नाम है घटिया. चांगलं खायचं नसतं का पनीर. घटिया खाना अच्छी बात नहीं है. मेरी फ्रेंड है ऑफिस की, उनके यहाँ पे कल कन्या पूजन है, कल नवमी है ना. सो वहाँ मैं कल जाने वाली हूँ. मैं आपको दिखाऊंगी वहाँ पे कैसे शूट करूँगी, तो मैं आपको दिखाऊंगी. छोटी छोटी गर्ल्स आएंगी, वो खाना खाएंगी एंड मेरी जो फ्रेंड है सूची, उनको हेल्प करने जाना है. लेट्स मीट एट दैट पॉइंट. रहने पे अगर मिल जाए ना तो अच्छा लगता है. सूची मैं ऑनलाइन ऑर्डर करने का, ऑनलाइन आता भी नहीं. स्विगी नहीं. अच्छा ये ब्लिंकिट. हाँ फिर ब्लिंकिट से देखा था बट ये कितना था, 200 के प्रो हो गए आप गाड़ी लगाने में. सोचिए अभी यहाँ पर ऑप्शन नहीं रहता. ओ भाई महेंद्र बाहुबली.
बहुत टाइम से ना मुझे आउटफिट फ्रॉम स्क्रैच बनाना था, सो आई वेंट टू दिस शॉप जहाँ पे बहुत अच्छे ड्रेस मटेरियल्स थे, मतलब बहुत ज़्यादा ही कॉटन के कपड़े अच्छे थे. सो आई टुक दिस एंड स्टिच्ड. जच रहा है ये ड्रेस, आउटफिट ऑफ कलर ही ऐसा है ना. सूची का ड्रेस मैंने पहना है. देखो मैं कितनी मोटी हो चुकी हूँ. मुझे सूची का ड्रेस भी अच्छे से आ रहा है, परफेक्ट आ रहा है. बाय द वे मैं रेडी हो चुकी हूँ एंड अभी कुछ थोड़ा बहुत सामान लेने जाना है, सो आई एम गोइंग फॉर दैट. एंड सूची बना रही है थोड़ा सा हलवा. बना ही नहीं है अभी तक, उसको गरम टाइम लगता है ना, अच्छे से भूनना पड़ता है. चीनी आपने अभी डाल देते हो? मैंने भूनना हो गया बहुत समय से. हाँ क्या? पानी के में डालूंगी तो वो पूरा खींच. हम लोग कैसे बनाते हैं पता है क्या? इसको ये रोस्ट कर लेते हैं सब कुछ, फिर पानी डालते हैं, उसके बाद चीनी डालते फिर पानी में फिर ये डालते हैं, फिर हिलाते हैं, फिर लास्ट में चीनी डालते हैं. एक्चुअली वैसे नहीं की हुई, क्योंकि होता क्या है, हाँ. उसके बाद वो जम जाता है अजीब सा. अच्छा. इसमें पहले चीनी डाल के भी अच्छे से भून. Okay. पहले भून दे अच्छे से, अब चीनी डाल के भून. ओके ओके. तो जल्दी टाइम, पानी जब खींचेगा ना जल्दी, हाँ. जल्दी हो जाएगा. चने भी रेडी है. मैं आने के बाद चने की सब्जी करूँगी. सूची के किचन के बाहर कितना अच्छा व्यू है, देखो ना, पेड़ है, मनी प्लांट है. चलो तो आती हूँ मैं सूची, मुझे बाहर आके आवाज दे देना. मुझे करना है, दही लाना है लड़कियों को, लेती हूँ 11 बजे. उसके बाद दही लाना है, हाँ. फूल लाना है, फिर वो शॉप फूल में कितना लाना है? थोड़ा सा, बस पूजा के लिए. थोड़ा सा पूजा के लिए. हाँ 20 रुपए का लेके. ठीक है, 20 रुपए का लेके. ठीक है. और सबका लेट्स गो. फ्लावर्स ले लिए हैं, अभी दही लेना बाकी है पंचामृत के लिए. सामान ले लिया जो लेना था एंड बच्चों को भी बता दिया है. सो अभी जाके खाना बनाने की तैयारी करते. खाने की घास से ये सब्जी एंड आलू की सब्जी इज बीइंग प्रिपेयरिंग. वी आर प्रिपेयरिंग एंड दिस हलवा इज रेडी. पूरी मैं ऐसे बना के रखती हूँ ताकि मैं फास्ट इनको फ्राई कर सकूँ. उठाओ ये, आप खाओ ना. अरे देखो कद्दू कटेगा, सब में बटेगा. बैठो जल्दी नीचे. बस दोबारा, बस खाली बस. उसी के ऊपर एकदम ही क्या हुआ? ये दे दो उसको. देखो सबको मिला ना सब. बुक नहीं है बेटा, खत्म हो गई. हाँ खाना खा लो, बुक खत्म हो गई बेटा. ठीक है. क्या पैसे अभी? हाँ रख लो. भाई बहन हो तुम दोनों? फिर अच्छा ठीक है, रहने दो फिर उसको. पैसे किधर है? जाओ आराम से खाओ. हाँ छोटी थी ना. आई वॉज थिंकिंग कि मैं उसका एक अनारकली बनाऊंगी, बट लेटर आई थॉट कि लेट्स जस्ट मेक अ मेरी ड्रेस आउट ऑफ इट. सो देखते हैं कि कैसा निकल के आता है. वैसे तो और 10 दिन उन्होंने बोला है कि 10 दिन बाद मिलेगा. लेट्स सी हाउ इट टर्न्स. बहुत दिन से आई वॉज थिंकिंग कि लेट्स स्टार्ट इन्वेस्टिंग इन गोल्ड. सो मैं PNG गई थोडी सी एन्क्वायरी करणे. म्हटलं कधी वरती आपल्याला विचारलं कोणीतरी काय झालं होतं. खोलो. उधर देख रहे हैं इंसान नहीं भाई. हाँ तो है वहाँ पर. क्लोज है. सेकंड को फ्रिज में दूध रखना भूल गए एंड दूध हो गया ख़राब. तो फिर मैंने सोचा कि इसका पनीर बनाया जाए. सो अभी मैंने इस दूध को थोड़ा गर्म किया एंड देन इसका पानी निकाला है. अब इसमें इतना सा है, थोड़ा ही है बट ठीक है, हो जाएगा 2 लोगों के लिए. थोड़ा सा मिक्स एंड मैच करके गावाकडचं काम करता नहीं आम्ही. इसमें सब
काले काले कीड़े आ चुके हैं, सो वी आर क्लीनिंग इट क्योंकि हमारा आटा खत्म हो चुका है। तो कीड़े हो चुके हैं उसके अंदर, सो वी थॉट कि हम उसको जाके धूप में सुखाएंगे। सो अभी केयर टेकर से जो हमने कीज़ ले ली है एंड अभी हम जा रहे हैं टेरेस पे एंड वहाँ पे जाके उसे सुखा देंगे। फिर 3-4 घंटे बाद हो जाएंगे वो सब ठीक। फिर देखते हैं, हुआ तो लेके जाएंगे उसको। सिरियसली ये आपलं टेरेस आहे का भारी? किती मस्त टेरेस आहे यार, आणि आपल्याला येऊ देत नाही। आपण कुठे राहतोय? ऐसा पनीर बन के रेडी है। चांगलं बनलं यार पनीर, एकदम बघ ना, है ना, तसंच वाटत एकदम रिअल। किती पाहिजे ऑर्डरचे? हे का 4, अशी 4 है तर 8। मोटे को भी और पतला को मतलब रहना चाहिए, गिरना नहीं चाहिए। ये वाला ठीक है, हाँ ये वाला। That's all about this vlog, guys. I hope you enjoyed this vlog and do let me know in the comment section if you like this vlog. Hit that like button and subscribe to my channel, and soon I'll be coming with a new vlog on next Sunday. Okay,